إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أئذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ہر طرح کی تعریف اس اللہ رب العالمین کے لیے لائق اور زیبا ہے جو سارے جہان کا اکیلا خالق ہے، مالک ہے، حاکم ہے، رازق ہے، جس کے ہاتھ میں پوری دنیا کی بادشاہت ہے اور جو اپنے عرش پر ہوتے ہوئے پوری کائنات کا نظام چلا رہا ہے۔ بعدہ اس کے تمام نبیوں اور رسولوں پر درود و سلام نازل ہوں، خصوصاً آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر، جو آخری نبی، آخری رسول، آخری پیغمبر بنا کر اس دنیا کے لیے بھیجے گئے، جن کے بعد اب قیامت تک کوئی نبی آنے والا نہیں ہے۔ محترم حاضرین، پچھلے جمعہ کے خطبے میں میں نے بتایا تھا کہ ہر انسان کے سامنے دو راستے ہیں اور اسی کے حساب سے اس کے سامنے دو منزلیں بھی ہیں۔ ایک ایمان اور توحید کا راستہ ہے جسے اپنا کر کے انسان جنت تک جا سکتا ہے، اور ایک کفر کا اور شرک کا راستہ ہے جسے اپنا کر کے انسان جہنم تک پہنچ جاتا ہے۔ انسان جو بھی کام کرتا ہے، چاہے وہ اچھا ہو یا برا، انسان بھول جاتا ہے۔ ہم نے اب تک کتنی نیکیاں کی ہیں ہمیں معلوم نہیں، ہم نے اب تک کتنے گناہ کیے ہیں ہمیں معلوم نہیں، لیکن اللہ تعالیٰ انسان کی نیکیوں کو بھی اور اس کے گناہوں کو بھی محفوظ رکھتا ہے۔ اللہ نے فرمایا فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَى وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَى، اگر کوئی ذرہ برابر خیر کا کام کیا ہوگا تو وہ بھی دیکھ لے گا، اور کوئی ذرہ برابر شر کا کام کیا ہوگا تو وہ بھی دیکھ لے گا۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے اس کی نیکیوں کو بھی اور اس کے گناہوں کو بھی محفوظ رکھا ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم ہمیشہ اللہ کی اطاعت، رسول کی اطاعت و فرما برداری کریں تاکہ جنت والے راستے پہ جا کر کے جنت تک پہنچ جائیں۔ اگر کوئی شخص اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت و فرما برداری کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو کامیابی سے ہمکنار کرتے ہیں۔ سورہ احزاب کی آیت ہے، اللہ نے فرمایا وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا، جو شخص اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتا ہے وہ کامیابی سے ہمکنار ہوتا ہے۔ اور اسی سورہ احزاب کے اندر اللہ رب العالمین نے فرمایا وَمَنْ يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ زَلَّ زَلَالًا مُبِينًا، جو شخص اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کرتا ہے، گناہ کرتا ہے،
तो वो खुल्लम खुल्ला गुमराही में जा गिरता है। तो अल्लाह और उसके रसूल की नाफरमानी ये गुनाह है। हमें कोशिश ये करनी चाहिए कि हम हर तरह के गुनाह से अपने आप को बचाएं। इंसान बहुत सारे गुनाह करता है, उसको एहसास भी नहीं होता, लेकिन वो गुनाह इंसान को जन्नत से महरूम कर देता है। कभी कभी उसकी सजाएं दुनिया में भी मिलती हैं। तो हमें छोटे बड़े हर तरह के गुनाह से बचने की ज़रूरत है। आज के खुतबे में हम आपको ये बताएंगे इंशाअल्लाह कि गुनाह से इंसान को क्या नुकसान होता है। दुनियावी नुकसान भी है, उखरवी नुकसान भी है। हमारे जिस्म पर भी उसका असर होता है, हमारे घर पर भी उसका असर होता है, और कभी कभी गुनाह जब बहुत ज़्यादा हो जाते हैं तो अल्लाह की ज़मीन पर और दूसरे मखलूकात पर भी उस गुनाह का असर हो जाता है। पहली बात इस सिलसिले में, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स गुनाह करता है तो उसके दिल पर एक सियाह नुक्ता रख दिया जाता है। अगर वो तौबा कर लेता है, इस्लाह कर लेता है, तो उसका वो नुक्ता जो उसके दिल पर रखा गया था उसको धुल दिया जाता है, साफ कर दिया जाता है, उसका दिल साफ सुथरा हो जाता है। लेकिन अगर वो तौबा नहीं करता है, इस्लाह नहीं करता है, तो वो नुक्ता बाकी रहता है। कहाँ पर? इंसान के दिल पर। मालूम ये हुआ कि इंसान के गुनाह का सीधा असर उसके दिल पर होता है, और किसी भी चीज़ का दिल पर असरअंदाज हो जाना ये बहुत ही खतरनाक होता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि इंसान फिर गुनाह करता है, फिर गुनाह करता है, यहाँ तक कि वो गुनाह पर गुनाह करता रहता है और उसका दिल सियाह होता रहता है। एक वक्त ऐसा आ जाता है कि उसका दिल मुकम्मल तौर पर सियाह हो जाता है। और यही वो चीज़ है जिसको अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में रैन कहा है, कल्ला बल रान अला कुलूबिहिम। अल्लाह ताला ने उनके दिल पर मेहर लगा दिया, उनका दिल जंगालूद हो गया, उनका दिल सियाह हो गया। और जब इंसान गुनाह के उस खतरनाक मोड़ पर पहुंच जाता है तब उसको अच्छे और बुरे की तमीज़ ख़त्म हो जाती है। हमने ये महसूस किया और आपने भी महसूस किया होगा कि एक बहुत ज़्यादा गुनाह करने वाला अगर उसको नेकी की तालीम दी जाए तो बजाय इसके कि वो नेकी की बात को कबूल करे और अपने गुनाह की इस्लाह करे, नेकी करने वाले से लड़ जाता है। नेकियां उसके दिल पर असरअंदाज नहीं होती हैं, वो नेकी को नेकी और गुनाह को गुनाह भी नहीं समझ पाता। आज भी हमारे माशरे के अंदर बहुत सारे लोग ऐसे हैं, मुसलसल गुनाहों की वजह से अल्लाह ने उनके दिल को सख्त कर दिया। ये अल्लाह का बहुत बड़ा अजाब है कि इंसान का दिल सख्त हो जाए और उसको अपनी गुनाह का एहसास भी ना हो और वो तौबा भी ना कर सके। इसलिए मेरे भाइयों, अपने आप को गुनाहों से बचाने की कोशिश करो। गुनाह का सीधा असर इंसान के दिल पर होता है। इसी तरीके से अगर कोई शख्स गुनाह करता है तो गुनाह की वजह से अल्लाह नाराज़ हो जाता है, और जब अल्लाह नाराज़ हो जाता है तब अल्लाह को उसकी फिक्र नहीं होती है। वो इंसान जलील हो जाए, वो इंसान मार दिया जाए, वो इंसान काट दिया जाए, उस इंसान के ऊपर जुल्म किया जाए, अल्लाह को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। क्यों? इसलिए कि अल्लाह तबारक व तआला उससे नाराज़ हो गया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इय्याकुम वल मासिया, लोगों अपने आप को अल्लाह की नाफरमानी से बचाओ, गुनाह करने से बचाओ। फ़इन्ना बिलमासियत हल्ला सख्तुल्लाहि अज़्ज़ा वजल, इसलिए कि गुनाह की वजह से अल्लाह की नाराज़गी हलाल हो जाती है। हम में से बैठा हुआ कोई भी शख्स क्या इस बात को पसंद करेगा कि हमारा रब हमसे नाराज़ हो जाए? कोई पसंद नहीं करेगा। लेकिन यह हकीकत है, हमारे गुनाहों की वजह से हमारा रब हमसे नाराज़ हो जाता है। और जब रब नाराज़ हो जाता है तो फिर रब को अपने उस बंदे की फिक्र नहीं होती है। आज मुसलमानों की हालत क्या है, हम अपनी आंखों से देख रहे हैं। मारा जाता है, काटा जाता है, जलील किया जाता है, जेलों में डाला जाता है। क्या हमने कभी एहसास किया कि हो सकता है हमारे गुनाहों की पादाश में हमारा रब हमसे नाराज़ हो गया हो और आज हमें यह सज़ा मिल रही है?
क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साफ लफ्जों में कह दिया है कि गुनाह ये अल्लाह को नापसंद है, और जब इंसान गुनाह करता है तो अल्लाह तबारक व तआला उससे नाराज़ हो जाता है, और जिससे अल्लाह नाराज़ हो जाए उसकी जिल्लत और रुसवाई की फिक्र अल्लाह को नहीं होती। तो अपने आप को गुनाहों से बचाएं। गुनाहों के जहां बहुत सारे नुकसानात हैं, उसमें से एक अजीम खसारा ये है, अजीम नुकसान ये है कि इंसान के पास जो नेमतें रहती हैं वो नेमतें छीन ली जाती हैं। इंसान सेहतमंद था, गुनाह करके वो बीमार हो गया। इंसान की रोजियां बहुत अच्छी थीं, गुनाह करने की वजह से रोजियां तंग हो गईं। इंसान नेमतों में पल रहा था, गुनाह की वजह से अल्लाह ने नेमत को छीन लिया। कुरान और हदीस में इसके बहुत सारे दलाइल हैं, लेकिन सबसे बेहतरीन दलील अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया, उनकी बीवी हव्वा को पैदा किया, दोनों को जन्नत में रखा और उन दोनों से कहा कि तुम जन्नत में जहां चाहो रहो, जो चाहो खाओ, जो चाहो पियो, जैसी मर्जी हो जिंदगी गुजारो, वला तकरबा हाज़िही शजरा, लेकिन इस दरख्त के पास नहीं जाना। आप सोचें, हम सोचें कि जन्नत कितनी बड़ी है, जन्नत कितनी अजीम है, जन्नत में किसी नेमत की कोई कमी है नहीं। लेकिन इंसान की फितरत है कि जिस चीज से मना किया जाए उसमें इंसान को फायदा दिखाई देता है। पूरी जन्नत पड़ी है, जो चाहें खाएं, जो चाहें पिएं, जहां चाहें रहें, जैसी चाहें जिंदगी गुजारें, सिर्फ एक पाबंदी है, वला तकरबा हाज़िही शजरा, इस दरख्त के पास नहीं जाना। पूरी जन्नत की नेमतें होने के बावजूद हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने मना किया कि इस दरख्त के पास नहीं जाना, इसका फल नहीं खाना। लेकिन शैतान ने गुमराह किया, शैतान ने बहकाया, फुसलाया, और उस दरख्त का फल माई हव्वा को और आदम को खिला दिया। उन दोनों ने अल्लाह के मना करदा उस दरख्त का फल खा लिया। नतीजा क्या हुआ? अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में तफसील के साथ बयान किया है कि अल्लाह ताला ने उनके जन्नत का लिबास जो था वो उतार दिया। इंसान जब गुनाह में मुब्तला होता है तो बेहया हो जाता है, बेशरम हो जाता है, हया और शर्म की उसको कोई फिक्र नहीं होती है। हजरत आदम अलैहिस्सलाम और माई हव्वा के जिस्म से जन्नत का लिबास उतर गया, वो बरहना हो गए। फिर उन लोगों को एहसास हुआ, उन लोगों ने जन्नत के दरख्तों के पत्तों को तोड़कर अपने शर्मगाह को छुपाया और अपनी गलती का एहसास करते हुए अल्लाह से माफी मांगी। रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल खासिरीन। ऐ हमारे परवरदिगार, हमने अपने नफ्स पर जुल्म कर लिया है, अगर तू हमको माफ़ नहीं करेगा, लनकूनन्ना मिनल खासिरीन, तो हम खसारा पाने वालों में से हो जाएंगे। अल्लाह ताला ने आदम और हव्वा की दुआ को कबूल किया, उनकी तौबा को कबूल किया, उनके गुनाह को माफ़ किया, लेकिन पनिशमेंट के तौर पर, सजा के तौर पर जन्नत से निकाल कर दुनिया में भेज दिया। ये वाकया आपने कितनी बार सुना है, लेकिन हम इसको इस एंगल से देखते हैं, हम अल्लाह की कितनी नाफरमानी करते हैं। आदम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के साथ शिर्क किया नहीं, किसी का कत्ल किया नहीं, किसी पर जुल्म किया नहीं। जुर्म कितना मामूली है हमारी निगाह में, भाई ये दरख्त का फल नहीं खाना कितना मामूली जुर्म है हमारी निगाह में, लेकिन जब अल्लाह पकड़ने पर आता है तो मामूली गलती पर ऐसा पकड़ता है, इन्ना बत्श रब्बिका लशदीद, तुम्हारे रब की पकड़ बड़ी सख्त है। और जब अल्लाह पकड़ता है तो दुनिया की कोई ताकत अल्लाह की पकड़ से हमको बचा नहीं सकती है। मेरे भाइयों, गौर करो, आदम अलैहिस्सलाम ने शिर्क नहीं किया, जुल्म नहीं किया, किसी का हक नहीं मारा, किसी की इज्जत पर हमला नहीं किया, किसी की माल पर नाजायज कब्जा नहीं किया, एक छोटा सा जुर्म, अल्लाह ने कहा था ये नहीं खाना, खा लिया। आज हम कितनी चीजें खाते हैं जिससे अल्लाह ने हमको मना किया है, सूद खाते हैं, रिश्वत खाते हैं,
दूसरों का माल नाहक तौर पर खाते हैं, जुल्म करते हैं। जब आदम अलैहिस्सलाम की मामूली गलती पर अल्लाह ताला जन्नत से निकाल सकता है, हमारी इन बड़ी बड़ी गलतियों पर हम अल्लाह से बेखौफ और निडर कैसे हो गए? क्या अल्लाह हमारी इन गलतियों पर हमको पकड़ नहीं सकता है? तो जहां गुनाहों के बहुत सारे नुकसान हैं, उसमें से एक अजीम खसारा और अजीम नुकसान यह है कि अल्लाह की नेमतें छीन ली जाती हैं और इंसान अल्लाह की नेमतों से महरूम हो जाता है। आज हमारे बहुत सारे लोग परेशान हैं, कारोबार नहीं है, नौकरी नहीं है, बिजनेस नहीं है, परेशान हैं। आखिर इसके बहुत सारे वजूह हैं, बहुत सारे असबाब हैं। कभी आपने सबब तलाश किया? हमेशा शिकवा करते हैं कि कारोबार नहीं है, हमेशा शिकवा करते हैं कि पैसे नहीं हैं, हमेशा शिकवा करते हैं कि बरकत नहीं है। क्या हमने पिछली जिंदगी को देखा? क्या हमने अपनी गलती का एहसास किया? क्या हमने उस गलती को दूर करने की कोशिश की? आइए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस बताऊं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इब्ने माजा की हदीस है, इन्नर रजुला लयुहरमु रिज़्क़ा बिखतियतिन यअमलुहा, इंसान अपने उस खता की वजह से जो उसने अंजाम दिया है रिस्क से महरूम हो जाता है। इंसान जब गुनाह करता है तो अल्लाह रोजियों से महरूम कर देता है, रोज मईशत टाइट हो जाती है, मेहनत करता है फायदा नहीं होता, या फायदा होता है तो उस कदर नहीं होता है जैसा होना चाहिए। आज रोजियों में बेबरकती की एक सबब, एक वजह यह भी है कि हम गुनहगार हो गए हैं। अल्लाह ताला ने फरमाया, वमन आरज़ान ज़िक्री फ़इन्ना लहू मईशतन ज़नका, जो शख्स हमारे जिक्र से एराज करेगा हम उसकी रोजी को तंग कर देंगे। وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ عَامًا, और हम क़यामत के दिन उसको अंधा करके उठाएंगे। दुनिया में सजा रोजी मुश्किल से मिलती है, आखरत की सजा अंधे हो जाएंगे। मेरे भाइयों, हमें गुनाहों से अपने आप को बचाने की ज़रूरत। अगर हम चाहते हैं कि हमारी रोजियों में बरकत हो, अगर हम चाहते हैं कि हमारी रोजियों में और हमारी कमाई में बरकत हो, तो हमें अपने आप को गुनाहों से बचाना होगा, वरना गुनाहों की पादाश में रोजियां तंग हो जाएंगी। हम मेहनत करेंगे, मशक्कत करेंगे, लेकिन रोजियां उस कदर नहीं मिलेंगी जैसी मिलनी चाहिए। इसी तरीके से गुनाहों की वजह से इंसान की नेकियां बर्बाद हो जाती हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बार अपने सहाबा से पूछा कि बताओ मुफलिस कौन है? सहाबे किराम ने फरमाया कि जिसके पास दिरहम व दीनार ना हो, रुपया पैसा ना हो, वो मुफलिस है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नहीं, मेरी उम्मत का मुफलिस वो है जो बहुत सारी नेकियां लेकर के आएगा, बहुत सारी नेकियां होंगी उसके पास, नमाज, रोज़ा, ज़कात, सदका, खैरात, हज, उमरा, तिलावत कुरान, बहुत सारी नेकियां लेकर के आएगा। किसी को मारा होगा, किसी को सताया होगा, किसी को गाली दी होगी, अल्लाह तबारक व ताला उस जुल्म की वजह से उसकी नेकियां उठा के उस शख्स को देगा जिसको उसने मारा था, जिसने उसको सताया था, जिसको उसने गाली दी थी। मेरे भाइयों, सोचो कितना बदनसीब है वो आदमी, कितना बदनसीब है कि नेकियां तो किया लेकिन बचा नहीं सका। नेकियां करने के बाद वो नेकियां दूसरों की झोली में चली गई, अल्लाह ने दूसरों को उठा कर दे दिया। हम सोचें, कहीं हम किसी के ऊपर जुल्म तो नहीं करते हैं? हमने किसी के साथ बदकलामी तो नहीं की है? हमने किसी का दिल तो नहीं दुखाया है? अगर ऐसा है तो हमारी नेकियां उसकी झोली में चली जाएंगी। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इसके बावजूद भी अगर जुल्म बाकी रहेगा तो मजलूम के गुनाह को इसके ऊपर डाल दिया जाएगा। मेरे भाइयों, नेकियां कर लेना कमाल नहीं है, नेकियों को बचाना कमाल है। आज इंसान अपने गुनाहों की वजह से डूबा हुआ है। इसी तरीके से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं अपनी उम्मत के उन लोगों को जानता हूं जो कयामत के दिन ढेर सारी नेकियां लेकर के आएंगे। आपने मिसाल दी, तिहामा पहाड़ की तरह से उनकी नेकियां चमक रहे होंगे, पहाड़ की जैसी नेकियां लेकर के आएंगे, लेकिन अल्लाह के सामने जब वो पहुंचेंगे, अल्लाह तबारक व ताला उनकी नेकियों को हवाओं में उड़ा देगा, उनकी सारी नेकियां बर्बाद हो जाएंगी।
सहाबा ने पूछा अल्लाह के रसूल क्यों क्यों, और आपने ये फरमाया मेरी उम्मत में ऐसे लोग होंगे जो बहुत सारी नेकियां लेकर आएंगे और अल्लाह उनकी नेकियों को बर्बाद कर देगा। सहाबा ने पूछा वो क्यों होगा अल्लाह के, वो कौन लोग होंगे? तो आपने फरमाया वो तुम्हारी तरह होंगे, नमाज भी पढ़ेंगे, रोजा भी रखेंगे, जकात भी देंगे, अल्लाह की इबादत करेंगे, बिल्कुल तुम्हारी तरह। लेकिन गुनाह क्या होगा? खलवत में अपने आप को गुनाह से नहीं बचा पाएंगे। ये जो मोबाइल है नहीं हमारे हाथों में, क्या बूढ़ा क्या जवान, क्या मर्द क्या औरत, क्या अमीर क्या गरीब, हर आदमी के सामने उसका फोन, स्मार्टफोन कनेक्शन जुड़ा हुआ है, नेट से जुड़ा हुआ है। हमारे नौजवान रात रात भर फेसबुक पर, व्हाट्सएप पर, यूट्यूब पर क्या करते हैं? कभी आपने सोचा खलवत के गुनाह के बारे में? इंसान लोगों के सामने बहुत अच्छा है, नमाज पढ़ रहा है, रोजा रख रहा है, नेकियां कर रहा है, तन्हाई में क्या करता है? तन्हाई में अपने आप को बचाना यह बड़ी नेकी है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि वो लोग जिनकी नेकियों को अल्लाह तबारक व ताला हवाओं में उड़ा देगा, वो कौन लोग होंगे? जो खलवत में मुहर्रमात को हलाल समझने लगेंगे। अल्लाह ने जिन चीजों को हराम करार दिया है उसको हलाल कर लेंगे। आज नंगी तस्वीरें, गुनाह के काम, गंदे गाने, हमारे नौजवान इसके रसिया हो गए हैं और इस कदर ये वबा फैल रही है। क्या बूढ़ा क्या जवान, क्या मर्द क्या औरत, सारे लोगों के हाथ में मोबाइल। क्या करते हैं, कैसा करते हैं, किससे बातें होती हैं, किससे चैटिंग हो रही है, इसका कुछ पता नहीं है। क्या हमने इसका अंजाम सोचा? अरे भाई, हर चीज उसके फायदे भी होते हैं, नुकसान भी होता है। मोबाइल को इसलिए बनाया गया था ताकि आप जरूरत पर दूसरों से गुफ्तगू कर सकें, अपने रिश्तेदारों का हाल मालूम कर सकें, दूसरों के पास मैसेज भेज कर उनका मैसेज मंगा सकें, या और तरक्की के एतबार से आप उलमा की तकरीरें सुन सकें, सही बात मालूम कर सकें। लेकिन कितने परसेंट लोग होंगे यहां जो अपनी मोबाइल को इन नेक कामों के लिए इस्तेमाल करते हैं? जब इंसान तन्हाई में होता है तो उसका साथी शैतान होता है, उसके दिमाग में गंदगी डालता है और उससे गलत गलत काम करवाता है, और इंसान को एहसास भी नहीं होता है। यहां तक कि एक वक्त आता है वो गलत कामों का रसिया हो जाता है, उसे गलत काम ही अच्छा लगने लगता है, और अगर उससे उसको अलग कर दिया जाए तो वो बेचैन हो जाता है, वो तड़प उठता है। मेरे भाइयों, वो लोग जो खलवत में तन्हाई में गुनाह का काम करते हैं, लोगों के सामने अल्लाह से डरते हैं लेकिन तन्हाई में अल्लाह की नाफरमानी करते हैं, हराम कामों का इर्तिकाब करते हैं, प्यारे नबी ने फरमाया अल्लाह उनकी नेकियों को हवाओं में उड़ा देगा और उन सबको उठाकर जहन्नम में डाल देगा। गौर करो कि तन्हाई में किए जाने वाले गुनाह हमारी नेकियों को किस कदर बर्बाद कर देते हैं। खलवत हो या जलवत, अल्लाह तो हमेशा देख रहा है। आज हम दिन के उजाले में बैठे हैं, अल्लाह तबारक व ताला हमें देख रहा है। रात के अंधेरे में, तन्हाई में जब हम होते हैं, दुनिया की निगाहों से ओझल होते हैं, लेकिन हमारा रब रात की तन्हाई में भी हमें देखता है। हम क्या कर रहे हैं? इसलिए मेरे भाइयों, लोगों से नहीं अल्लाह से डरने की जरूरत है। कभी कभी इंसान किसी गुनाह को मामूली समझता है लेकिन वो गुनाह उसको जहन्नम तक पहुंचा देता है। मशहूर हदीस है, आपने सुना होगा, एक औरत ने एक बिल्ली पकड़ा, बिल्ली को बांध दिया। मशहूर हदीस है, हदीस के अल्फाज हैं कि बिल्ली को खाना पानी नहीं दिया और ना ही उसको छोड़ा
ताकि वो जा करके अपनी रोजी खुद तलाश कर ले। नतीजा क्या हुआ, वो बिल्ली तड़प तड़प कर मर गई। वो बिल्ली भूख और प्यास से तड़प कर मर गई। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस जुर्म की पादाश में अल्लाह ताला ने उस औरत को जहन्नम में डाल दिया। एक मासूम जानवर बिल्ली, अल्लाह की निगाह में उसकी क्या हैसियत है हमें नहीं मालूम, लेकिन हर जानदार के साथ हमें रहमो करम का मामला करना चाहिए। एक औरत अगर एक बिल्ली को मारने की वजह से जहन्नम में जा सकती है, लोग इंसानों को कत्ल कर देते हैं। एक बिल्ली को भूखा रखना जुर्म है, तो किसी इंसान को भूखा और प्यासा रखना कितना बड़ा जुर्म है, कभी हमने गौर किया? अपने मातहतीन के बारे में, अपने गुलामों और नौकरों और काम करने वालों के बारे में, अपने बीवी और बच्चों के बारे में, कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि उनका पेट हम नहीं भर पा रहे हैं, कहीं ऐसा तो नहीं है कि जितना मिकदार में खाना पानी उनको मिलना चाहिए नहीं मिल पा रहा है। अगर हमारे मातहतीन में कोई ऐसा है जिसके खाने और पानी का मुकम्मल तौर पर इंतजाम नहीं हो पाता है, तो हमें समझ लेना चाहिए कि यह जुर्म है और यह जुर्म हमको जहन्नम तक पहुंचा सकता है। एक औरत को अल्लाह ने बिल्ली को मारने की वजह से जहन्नम में डाल दिया, तो किसी इंसान को मारना, किसी इंसान को कत्ल करना, किसी इंसान को भूखा रखना, किसी इंसान को प्यासा रखना, किसी इंसान पर जुल्म करना, किसी इंसान की जरूरत को पूरी ना करना, यह कितना बड़ा गुनाह है। मेरे भाइयों, ऐसी बेशुमार मिसालें कुरान और हदीस में मिल सकती हैं, इसलिए हमें चाहिए कि अपने आप को गुनाहों से बचाने की कोशिश करें। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बार सफर में थे, किसी सहाबी ने एक परिंदा, परिंदे का बच्चा अपने कपड़े में छुपा लिया। वो चिड़िया, वो परिंदा सहाबी के सर पे मंडलाने लगी और आवाज करने लगी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि किसने इस चिड़िया को तकलीफ दी है? तो सहाबी ने कहा कि ऐ अल्लाह के रसूल, इसके बच्चे को मैंने उठा लिया है, कपड़े में छुपा लिया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुमने बच्चे को भी तकलीफ दी, उसकी माँ को भी तकलीफ दी। और आपने फरमाया कि जहां से इस बच्चे को उठाकर लाए हो, फौरन वहीं पर इस बच्चे को पहुंचा दिया जाए, बच्चे पर और माँ के ऊपर एहसान किया जाए। आज मामूली परिंदा अगर हमारी वजह से उसको तकलीफ होती हो, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे मना किया। आज हम इंसानों को तकलीफ पहुंचाते हैं अपनी जुबान से, अपने हाथ से, अपनी हरकतों से, अपने अमल से। हमने कभी सोचा कि इसका अंजाम कितना भयानक हो सकता है? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, गुनाहों की वजह से अल्लाह का अजाब आ जाता है। आज मुख्तलिफ किस्म के अजाब में हम गिरफ्तार हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा, सयकूनु फी आखिरी ज़मान खस्फुन व क़ज़फुन व मस्ख़ुन। तीन अल्फाज अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्तेमाल किए हैं। सयकूनु फी आखिरी ज़मान, आखिरी ज़माने में ऐसे हालात होंगे, खस्फुन ज़मीन धंसा दी जाएगी, व क़ज़फुन पत्थरों की बारिश होगी, व मस्ख़ुन और लोगों के चेहरे बदल दिए जाएंगे। ये तीन किस्म के अजाबों का जिक्र है। जमीन धंसा दी जाएगी। आज हम रोज सुनते हैं फला जगह पर जलजला आ गया, जमीन धंस गई, फला जगह पर जलजला आ गया, इमारतें गिर गईं। अल्लाह के नबी ने फरमाया ऐसा होगा, सयकून फी आखिरी जमान, आखिरी जमाने में ऐसा होगा, खस्फुन जमीन को धंसा दिया जाएगा, वो क़ज़फुन आसमान से पत्थरों की बारिश होगी, फसलें बर्बाद कर दी जाएंगी, बागात के फल बर्बाद हो जाएंगे, वो मस्खुन चेहरे बदल जाएंगे, बिगड़ जाएंगे। आज इंसान मुख्तलिफ बीमारियों में उसके चेहरे कैसे बिगड़, अल्लाह हम सब की हिफाजत फरमाए। ये कैसे कैसे अजाब हैं। सहाबे किराम ने पूछा अल्लाह के रसूल, ये कब होगा?
तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब आलाते मौसीकी बढ़ जाएंगे, गाना बाजा, आज आलाते मौसीकी के बारे में हम जानते, आज तो अल्लाह के घर भी इससे महफूज नहीं है, अल्लाह हम सब की हिफाजत फरमाए। प्यारे नबी ने फरमाया आलाते मौसीकी बढ़ जाएंगे, गाने बजाना ये ज्यादा हो जाएगा। पहले इंसान गाना बजाना देखने के लिए कहीं जाता था, गाने बजाने के लिए टीवी पर बैठता था, टीवी के सामने बैठता था। आज हमारे जेब में गाने बजाने के आले हैं और लोग अपने रिंगटोन पर मुख्तलिफ किस्म के गाने रखते हैं, मुख्तलिफ किस्म के डायलॉग रखते हैं। एक जमाना था कि मस्जिद के सामने से गुजरने वाला अगर मस्जिद की तौहीन किया है, अगर ऊंची आवाज में बात किया है, अगर उसने गाने बाजे का इस्तेमाल किया है, तो मुसलमान जोश में आ जाते थे, भड़क जाते थे और फितना पैदा होने का अंदेशा हो जाता था, हम उनको क्या कहेंगे। आज हमारी हालत यह है कि हम नमाज में खड़े होते हैं, सफों में खड़े हैं, इमाम के पीछे खड़े हैं, हमारी मोबाइल पे गाना बज रहा है, हाफिज साहब की तिलावत हो रही है, हमारी मोबाइल में गाना बज रहा है। मेरे नौजवानों, बूढ़ो, माओ और बहनों, सोचो जमाना किस कदर बदल गया है, हमारी सोच कितनी घटिया हो गई है और हम तबाही और बर्बादी के किस दहाने पर पहुंच गए हैं। अल्लाह के नबी ने फरमाया जब ये गाने और बाजे ज्यादा हो जाएंगे, आलाते मौसीकी बढ़ जाएंगे, तो अजाब आएगा, आसमान से पत्थरों की बारिश होगी, जमीन धसा दी जाएगी, चेहरे बिगाड़ दिए जाएंगे। तो ये आलाते मौसीकी। दूसरी बात आपने फरमाया गाने बजाने वालियों की कसरत हो जाएगी, गाने बजाने वालियों की कसरत हो जाएगी। आज बच्चा बच्चा नाच रहा है, बच्चा बच्चा थिरक रहा है। हमारे महज़ब घराने जो अपने आप को बहुत महज़ब समझते हैं, उनकी छोटी छोटी बच्चियां, छोटे छोटे बच्चे टीवी के सामने खड़े होकर के गंदे काम करने वाले वो एक्टर्स, उनकी नकल में ये अपने आंगन में थिरकती रहती हैं, बच्चे थिरकते रहते हैं, माँ बाप के सामने बच्चे और बच्चियां गाना गाते हैं, थिरकते हैं, और हमारी गैरत इस कदर मर चुकी है कि हम उनको मना भी नहीं कर पाते हैं। हम क्या कहेंगे दूसरों को बुरा, फिर कहते हैं अजाब आ गया, अल्लाह हमारे ऊपर राम नहीं कर रहा है, ये गुनाहों की वजह से अजाब आ रहा है। और तीसरा गुनाह, अल्लाह के नबी ने फरमाया शराब को हलाल कर लिया जाएगा। आज हमारे नौजवान शराब के रसिया हो गए हैं और मुख्तलिफ किस्म का नाम बदल बदल कर शराब का इस्तेमाल किया जा रहा है, कोई शराब पी रहा है, कोई अफ्यून खा रहा है, कोई इंजेक्शन लगवा रहा है, कोई नशावर गोलियां खा रहा है, मुख्तलिफ किस्म के नशावर चीजों का इस्तेमाल करके इंसान अपनी जवानी बढ़ाता है। मेरे भाइयों, आज हमारी हालत क्या हो गई है, आज हम कहां पहुंच गए हैं। इन गुनाहों की पादाश में अल्लाह का अजाब आता है। तो ये गुनाहों की वो मुख्तसर फहरिस्त है जो मैंने आपके सामने पेश किया है, अभी इसकी फहरिस्त बहुत ज्यादा है, लेकिन जुमा का ये मुख्तसर वक्त इस बात की इजाजत नहीं देता है कि उन तमाम पर रोशनी डाली जाए। अलबत्ता हालात और ज़रूफ के एतबार से मैंने जिन बातों को मुनासिब समझा आपके सामने जिक्र किया है, और इसका पहला मुखातब मैं खुद हूँ। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हमें गुनाहों से बचने की तौफीक इनायत फरमाए, अल्लाह के हुजूर तौबा करने की तौफीक इनायत फरमाए, वरना हम तबाह बर्बाद हो जाएंगे और हमें बचाने वाला कोई नहीं होगा। ऐ अल्लाह हमें छोटे बड़े गुनाहों से हिफाजत फरमा, ऐ अल्लाह हमें नेकियां करने की तौफीक इनायत फरमा, ऐ अल्लाह हमारे बच्चों की, हमारे नस्लों की हिफाजत फरमा, ऐ अल्लाह मासियत से, गुमराही से और हर बुरे काम से हम सब की हिफाजत फरमा मौला, ऐ अल्लाह हमें छोटी बड़ी नेकियां करने की तौफीक इनायत फरमा मौला, ऐ अल्लाह हमारे दिलों की इस्लाह कर दे, हमारे जहनों की इस्लाह कर दे, ऐ अल्लाह हम सबको नेक बना दे, नेकी को फैलाने वाला बना मौला, ऐ अल्लाह हम सबको और गुनाहों से बचने की और दूसरों को गुनाहों से बचाने की फिक्र करने की तौफीक इनायत फरमा मौला, ऐ अल्लाह जब तक दुनिया में रख इस्लाम पर
قائم رکھ، خاتمہ ہو تو ایمان بالخیر پر ہو۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم، برحمتک یا ارحم الراحمین۔ آمین۔